हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी HAL द्वारा बनाया जा रहा है एमका यानी एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट। यह 5th जनरेशन का 2 इंजन वाला स्टील्थ फाइटर जेट होगा जो रडार के पकड़ में आए बिना दुश्मन का काम तमाम करके लौट आएगा। भारत का DRDO, फ्रांस की साफरान कंपनी मिलकर इसके लिए 125 किलो न्यूटन के इंजन का निर्माण करेगी। एमका 2025 तक अपनी पहली उड़ान भरेगा और 2028 तक इसका प्रोडक्शन भी चालू हो जाएगा। इसकी लेंथ 18 मीटर होगी। इसमें अस्त्र मिसाइल, ब्रह्मोस मिसाइल तथा रुद्रम भी लगी होगी जो दुश्मन के लिए इसे और भी घातक बना देगी। दोस्तों, तैयार होने के बाद भारत दुनिया का चौथा देश होगा जिसके पास अपना खुद का स्टेल्थ लड़ाकू विमान होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।